दिस इज हाउ आई लुक जब सुबह सवेरे उठ के अपनी नींद खराब करके एक पिक्चर देखने जाओ और मूवी बेकार निकल दिया। Hi guys, welcome to Filmy Beat. This is Murtaza Iqbal and today I'm here to review the film जिगरा। यार जिगरा का सबसे बड़ा शॉक एलिमेंट है कि आलिया भट्ट सच एन अमेजिंग एक्ट्रेस। आई थिंक आई हैव लव्ड हर परफॉर्मेंसेस इन एवरी मूवी, इवन इन शानदार मुझे वो पसंद आ गई थी, बट यर इन जिगरा आलिया भट्ट हैज फेल्ड टू इम्प्रेस। लाइक ये बोलते बोलते भी मेरे को बुरा लग रहा है बिकॉज आई लव आलिया भट्ट एज एन एक्ट्रेस, बट जब एक ऐसी फिल्म आती है जो शायद से उनके टैलेंट को भी जस्टिफाई नहीं कर पाती, एक नॉट सो गुड कैरेक्टर दे देती है उनको, सो यू फील बैड। जिगरा की अगर मैं बात करूं, सो द मूवी रिवॉल्व्स अराउंड सिबलिंग्स सत्या एंड अंकुर। बचपन में इनके फादर सुसाइड करके डेथ हो जाती है उनकी, तो सत्या हैज बीन वेरी प्रोटेक्टिव अबाउट हर ब्रदर थ्रू आउट, एंड वो लोग फिर एक रिलेटिव के घर पे रह रहे होते हैं और एक बिजनेस ट्रिप के लिए अंकुर अपने कजिन कबीर के साथ एक हंची दाव जगह नाम की जगह है, कंट्री है, वहां पे जाते हैं और वहां पे कुछ ड्रग्स केस में वो इन्वॉल्व हो जाते हैं, फॉल्सली इन्वॉल्व हो जाते हैं और उन्हें डेथ पेनल्टी मिल जाती है। नाउ सत्या फ्लाइज टू हंची दाव फ्रॉम इंडिया एंड शी जस्ट वांट्स टू सेव हर ब्रदर। वो कैसे करती है, क्या करती है, वो सब तो ऑफकोर्स मूवी में दिखाया जाएगा, बट मैं ये नहीं कहूंगा कि आप जाके ये मूवी देखो और जानो कि क्या हुआ है। I think this is also one of the weakest films of Vasan Bala. I loved Mard Ko Dar Nahi Hota and Maulik Ho My Darling is undoubtedly one of my favorite films. But जिगरा फॉल्स फ्लैट। मूवी में सिर्फ जो चीज अच्छी है वो ये है कि जो भाई बहन का इमोशनल कोशेंट है वो बहुत अच्छे से बाहर आया है। वो जो सीन्स है आलिया और अंकुर के बीच में, वो इमोशनल वाले हार्ट वार्मिंग सीन्स, वो बहुत अच्छे हैं। क्लाइमैक्स में एक दो सीन्स है जो बहुत अच्छी तरीके से शूट किया गया है। बाकी तो आई डोंट थिंक सो मुझे कुछ भी पसंद आया इस मूवी में। क्लाइमैक्स में बहुत सी चीजें हो रही है तो थोड़ा मेसी भी दिखता है। फर्स्ट हाफ इज वेरी सो, सेकंड हाफ में फिल्म थोड़ी बेटर हो जाती है, बट इट्स नॉट समथिंग टू कीप यू एंगेज थ्रू आउट फॉर दैट 155 मिनट्स। जैसे मैंने शुरुआत में ही कहा कि आलिया भट्ट की परफॉर्मेंस देख के तो मैं शॉक हो गया हूँ। She has given a very mediocre performance. Maybe this was not a film that would suit her. Alia Bhatt is this big commercial actress जिनको हम रॉकी और रानी की प्रेम कहानी, गंगूबाई काठियावाड़ी, like of course she has done D-Glam's roles also like Highway and Udta Punjab, but this is not a character that she deserves. Vedant Raina is very good, जो अंकुर का character play कर रहे हैं. We have seen him in The Archies and now in Jigra. He is very good. He's fantastic in the film. He has some really good scenes to perform and he shines. Supporting actors भी बहुत अच्छे हैं, but जैसे मैंने कहा कि the movie falls flat. This Vasan Bala and Alia Bhatt combo is a misfire. So I would say कि आप लोग थिएटर्स में इसको skip करें। अगर आपको देखना भी है तो maybe wait for its OTT release. I'm just going with 2 stars.